आगे पीछे दिखाओ। करते रहना मॉडल नंबर जब पूरा घूम ठीक है जी। क्या हुआ रे बिट्टू? उसका ना बताओ। कल कट गया क्या? ना सापट तो है ना ज़्यादा पीछे कर दिया, तो आगे का वासन निकाल कर पीछे डालना होगा, तब सापट तो बाहर आएगा। ब्लेड टच करता ना, ब्लेड तो जाली में अटक जाता, जाली का रिंग में। हाँ उसी क्या है आगे का कैगो वासन निकाल दे। मोटर एक का क्या? एक्सर नहीं था, वो जो सापट बदली किया ना, तो आगे में ज़्यादा वाटर दे दिया, आगे में कम रहेगा, पीछे में ज़्यादा वाटर रहेगा। नापा हुआ वही नापा था। खोल के यहीं पर रखिए अंदर से। फर्स्ट